दोस्तों, आपने कभी न कभी अपनी लाइफ में ट्रैक्टर तो देखा ही होगा, लेकिन क्या कभी आपने ट्रैक्टर को देख के ये सोचा है कि इसके आगे 2 टायर छोटे क्यों होते हैं और पीछे वाले 2 टायर बड़े क्यों होते हैं? चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसका आगे वाला टायर इसलिए छोटा होता है जिससे कि वो ट्रैक्टर को ईज़िली डायरेक्शन प्रोवाइड कर सके, और पीछे का टायर इसलिए बड़ा होता है जिससे कि वो अपनी ग्रिप बनाए रखे ज़मीन के साथ, और अगर कभी वो कीचड़ में फँसे तो आसानी से निकल जाए। इसलिए तो वो फार्मिंग में यूज़ होता है। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक और शेयर करना, और अगर आप ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।